तुम्हारी जाति क्या है और किस वर्ण के हो और तुम्हारा नाम क्या है? तुम्हारे माता पिता कौन हैं? किस धरती पर जन्मे हो? हमसे सच सच बताओ। सत्य वर्णो इतिहासा, सत्य सत्य वर्णो इतिहासा, अपना भेद करो फिर कासा। कुल प्रतीत भेद को सारे, चित प्रचित हो जाएं हमारे। हमको अपना सच सच परिचय दो, अपना अता पता एवं भेद बतलाओ, जिससे हमारा मन शंका में न रहे। वेद शास्त्र नीति बखानी, बिरला परब है नरक निशानी। कोटि मुनि ऐसे नित गाई, सत्य बराबर को ही तपनाई। हमसे झूठ बोलना, हमसे झूठ नहीं बोलना वेद शास्त्र नीति का प्रमाण है। छुपाना नरक की निशानी होता है। करोड़ों मुनियों ने यही नीति कही है कि सच के बराबर कोई तप नहीं है। हर्षानंद निर्मल वचन बोले संत सुजान, वचन सुनो तुम दास का हे पंडित गुणवान। हर्षित मन निर्मल वचन संत रवि ज्ञानवान बोले कि हे गुणवान पंडितों, तुम मुझ दास की बात सुनो। झूठ कहे जो धर्म द्रोही, भाषण विमुख पाप अति होई। झूठ न भला चाहे जाए प्राणा, नीति कोटि कहे मुनि प्रमाणा। जो झूठ बोलता है वह धर्मद्रोही कहलाता है। जो झूठा भाषण करता है उसे पाप लगता है। झूठ तो कभी नहीं बोलना चाहिए, चाहे प्राण ही क्यों ना चले जाएं। यही मुनिजनों की कूटनीति है। काशीपुरी डिंग ढिंग नगर हमारा, चमर वंश अरु शूद्र कुमारा। राहु भक्त हमारे ताता, करम जननी गर्भ की माता। काशीपुरी पास में ही हमारा नगर है। मैं चमर वंश और शूद्र बालक हूँ। यादव महाराज की कई सौ पीढ़ी में राजा सूरसेन हुए थे। उनकी कई सौ पीढ़ी के बाद 42वीं पीढ़ी में जाकर चमुंड व राय कुल नाशक हुआ, जिससे चमर वंश को गिरा हुआ हीन माना आगे चलकर यादव वंशीय क्षत्रियों से परशुराम ब्राह्मण का युद्ध हुआ। एक भयंकर लड़ाई छिड़ी। तभी से स्वार्थियों ने अत्याचारपूर्ण व्यवहार के साथ इस वंश को नीचा दिखाया। ऐसा इतिहास का कथन है। मेरा बाप राहु भक्त पिता है और कर्मा मेरी माता है। उनके गर्भ से मेरा जन्म हुआ है। माडुर नगर लीने उतारा, रविदास सो नाम हमारा। पिपलंग गोत्र अरु सूर्य उपासी, निस दिन रटत अलख अविनाशी। माडुर नगर में मेरा अवतार हुआ और रविदास मेरा शुभ नाम है। मैं पिपलांग गोत्री हूँ और सूर्य का उपासक हूँ। पिपलांग महर्षि चमर वंश में ही उत्पन्न हुए। पिपलांग महर्षि चमर वंश में ही उत्पन्न हुए। उन्हीं के प्रताप से
हमारा गोत्र चला आज भी पिपलांग गोत्र के क्षत्रिय मिलते हैं। हम लोग निष्दिन अलख अविनाशी प्रभु को मानते हैं। हमरे कुल की निर्मल रीता स्वार्थ त्याग पालते प्रीता। धर्म धुरंधर वंश हमारा को गज मूढ़ छिपावन हारा। हमारे कुल की एक ही रीति है जो स्वार्थ त्याग के निस्वार्थ प्रेम करते हैं। धर्म धुरंधर वंश जग से छुपा हुआ नहीं है। ईश्वर भजत संत सेवकाई कुल की रीति यही चले आई। जुगानुजुग से प्रीत हमारे समदृष्टि सब ओर निहारे। हमारे धर्म में ईश्वर भजन संतों की सेवा यही कुल की रीति है जो सदा से चली आती है। जुगान युग से हम लोग सबको समान दृष्टि से देखते आ रहे हैं। ना कोई छोटा है और ना कोई बड़ा है। बचन सुने रविदास के धर सिरवन पर हाथ। सुनकर शूद्र नाम को तेज पजर गई गात। रविदास के वाक्य सुन के उन्होंने अपने कानों पर हाथ धर लिए और शूद्र नाम सुनकर उनके तन बदन में आग लग गई। हटरे परे कुसंग कुमारा भग पापी सटमूढ़ गमारा। तुम हमको दिज नहीं जाना बिन बूझे की ना स्नाना। कहने लगे, हटरे यहाँ से कुसंगी शूद्र कुमार, यहाँ से भाग जा। तू पापी है, सठ है, मूर्ख है, गमार है। तूने हमें दिज नहीं जाना, बिना पूछे तूने गंगा स्नान कर लिया। होकर नीचे ऊपर को आवे ब्राह्मण कुल को दोष चढ़ावे। बनकर निपुण गंग में नहाया तुमने हमारा धर्म घटाया। तू नीच होकर ऊपर को चला जा रहा है और ब्राह्मण कुल को दोष लगाता है। अपने को बड़ा निपुण मानकर गंगा नहाया। तेरे नहाने से हमारा धर्म नष्ट हो गया। कुललीन सट अधम अज्ञाना जाटल जा नहीं हतु पिराणा। आने अलप कपत बड़ी बाता अस्पर्श होकर मिलावे गाता। कुलाधम सट अज्ञानी चला जा, नहीं तो मर जाएगा। छोटा होकर बड़ी बड़ी बातें बना रहा है। अछूत होकर छुआछूत नहीं जानता। स्वरस्वरी नीर किया सब गंदा जाति मलिन नैन का अंधा। ब्राह्मण वर्ण का मरम न जाना बनन चाहे सबसे परधाना। तूने इस पवित्र सरस्वती गंगा को गंदा कर दिया। जाति तेरी मलिन है और आँखों के अंधे। तूने ब्राह्मण जाति का मर्म नहीं जाना। तू शूद्र होकर सबके ऊपर प्रधान बनना चाहता है। धर्म धुरंधर वंश बतावे होकर नीच बड़ोपन चाहवे। रासव गंग नहावो कोई कोटि यतन कर गौ ना होई। अपना वंश धर्म धुरंधर बता रहा है। नीच जाति का होकर बड़प्पन छांट रहा है। गर्भ को गंगा नहा के गौ बनाने की कोशिश कर रहा है। कहीं गधा स्नान से गौ बन सकता है। जा भग जा रे मूर्खा बालक निपट गमार। तीयत व्रत अरुवेद का तुमको क्या अधिकार।
जा भाग जा, अरे मूर्ख गंवार बालक यहाँ से भाग जा, तुझे तीर्थ तथा गंगा स्नान वेद सुरति का कोई अधिकार नहीं है। गंगा स्नान की परवी और ब्राह्मणों तथा रविदास जी का बातचीत करना। बोलिए गुरुदेव भगवान की जय।